सो गाइस, कैसे आप सब लोग? आपका फिर स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल एंटरटेनमेंट यूनिवर्स विद टेक्नोलॉजी एंड फ्रेंड्स। आज का टॉपिक बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स। आज हम देखने वाले हैं कि अपनी यूट्यूब वीडियो पे अपनी फनी इफेक्ट्स कैसे डालते हैं। जैसे फ्रेंड्स मैं दिखा देता हूँ, मैंने आज एक वीडियो अपलोड की है, थोड़ी देर पहले की थी, अभी व्यूज नहीं आए। मैं दिखा देता हूँ आपको उस पर कैसे आता है, ठीक है। वो वीडियो मैं ओपन कर लेता हूँ फ्रेंड्स, फिर बताऊँगा वो कैसे डालनी है चीज़ें। देखो फ्रेंड्स, मेरा 1 व्यू आ गया इस पे। चलो बच्चों बताओ, सूरज के सबसे करीब कौन सा प्लैनेट है? बताओ जल्दी, कर रहे हो? बता रही हूँ ना, तो फ्रेंड्स लास्ट में कैसे डालते? फ्रेंड्स बड़ा सिंपल होता है, आपको बस चीज डाउनलोड करने की जरूरत है। सबसे पहले गूगल में चल जाइए। गूगल होगा ये, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा गूगल की। आपको वहाँ फिर फ्रेंड्स सर्च बटन क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में ना कुछ वर्ड्स होंगे, उनको कॉपी करके पेस्ट कर देना है। कॉपी करके पेस्ट करना नहीं आता तो डिस्क्रिप्शन में एक और वीडियो का लिंक दे दूंगा, वो देखना। अगर फिर भी समझ में नहीं आए तो ये डालना, फनी लाफ साउंड्स MP3 डाउनलोड, ठीक है फ्रेंड्स। इसको डालने के बाद बताऊँ क्या करना है। ये फ्रेंड्स, ये आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। आपको फ्रेंड्स इस पर चल जाना है। उसके बाद फ्रेंड्स तो नीचे आना है। फ्रेंड्स आपको बहुत सारी साउंड्स मिलेगी, जैसे ये देखो। आप इस ब्लू वाले बटन में क्लिक करोगे तो फ्रेंड्स आप इनमें से कोई सा डाउनलोड कर सकते हो। फ्रेंड्स मैं सोच रहा हूँ कि ये डाउनलोड करता हूँ। ये इस पे ब्लू डाउनलोड कैसे करना है, ये ग्रीन कलर का नीचे बटन आ रहा होगा, ठीक है। बता देता हूँ कौन सा होगा। जो कोई सा भी होगा आपको यहाँ से डाउनलोड करना है, ठीक है। ग्रीन कलर का टैप करके देना है। डाउनलोड पे क्लिक करवाओगे ना, वैसे डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। ये देखो ऊपर आगे डाउनलोड कंप्लीटेड। फिर क्या करना है, अपने को अपना Z आर्चिवर ओपन करना है, फिर डाउनलोड के ऑप्शन में जाना है अपने को, ठीक है। फिर देखिए ये वाली आ गई है, फनी लाफ 82, बट कम MB की MB भी नहीं है, KB है। उसके बाद आपको फ्रेंड्स अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है, पावर डायरेक्टर सर्च करना है फ्रेंड्स। और को एडिटर भी सर्च करना है, काइन मास्टर हो गया, पर फ्रेंड्स पावर डायरेक्टर इज द बेस्ट, ठीक है। आपको इसको ओपन कर ले। उसके बाद इसको करने के बाद आपको अपना पावर डायरेक्टर ओपन कर लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। अपना पावर डायरेक्टर ओपन हो गया है। फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा बैक ले आता हूँ इसको, क्योंकि मैंने जो मेरी वीडियो अपलोड की थोड़ी देर पहले आपको दिखाई। मैं मेरे होम पेज पे आ जाता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। फिर आपको न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद कोई सा चूज़ कर लेना है। यहाँ से चूज़ करने के बाद बताता हूँ क्या करना है। आपने जो वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है, मैं ये कर लेता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स ये करनी है, इसको प्लस के साइन पे क्लिक करना है। उसके बाद यह वीडियो को टच करने का आएगा। उसके बाद आपको सिंपल टच कर लेना है। फिर आपको जहाँ पे है ना अपना ये फनी फैक्ट्स डालना, वहाँ पे करना। सूरज के सबसे करीब कौन सा प्लैनेट है? बताओ जल्दी, कर रहे हो? बता रही हूँ ना। फिर आपको फ्रेंड्स इसको रोकना है। उसके बाद फ्रेंड्स ये देखना, ये आ रहा होगा ऑप्शन, ये म्यूजिक जैसा, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको है ना ये म्यूजिक का ऑप्शन एक और अगर राइट लगा डॉट्स होगा, वहाँ पे हमें डाउनलोड वाले फोल्डर में जाना है। आप कोई सा चूज कर सकते हैं। आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, प्लस का साइन आ गया, प्लस के साइन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद बैक आ जाना है थोड़ा, और फ्रेंड्स फिर आपको और बैक आ जाना है, अपनी वीडियो पे पहुंच गए। उसके बाद आपने डाल दिया ना, उसके बाद यह इस पे आ रहा होगा, आपको इस पे क्लिक कर देना है फ्रेंड्स। यार आपको डायरेक्ट वीडियो अपलोड करनी है तो आप शेयर और यूट्यूब कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट दबा दीजिए। अगर करनी हो नहीं करनी हो छोड़ो, वापस नेक्स्ट दबा देना है। थोड़े एड वेड आते हैं ना। अब फ्रेंड्स ये प्रिपेयरिंग हो रहा है, मैं थोड़ा स्किप कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स
आप देख ही सकते हैं कंप्लीट होगा। तो यूट्यूब पे क्लिक कर देना है बस। उसका नोट नाउ कर देता हूँ मैं। उसके बाद फ्रेंड्स यूट्यूब पे ले आएगा आपको। फ्रेंड्स ये करते करते सारी चीज़ें भर देनी, टाइटल, डिस्क्रिप्शन डाल के पब्लिक आपको फ्रेंड्स इसे यूट्यूब पे अपलोड कर देनी है। मुझे नहीं करनी होगी, मैं ऐसे अपलोड कर देती फ्रेंड्स। ये वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन क्लिक करना सारे सबसे पहले पाने के लिए। और फ्रेंड्स फनी वीडियोस बनाते रहते हैं तो उसको भी दिखा कीजिए। तो मिलते हैं नई वीडियो में। बाय।